नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नई वीडियो में। तो दोस्तों, अगर आपके पास पोको C85X 5G मोबाइल है तो दोस्तों उसके अंदर मनपसंद रिंगटोन को कैसे सेट करेंगे। तो दोस्तों जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग को ओपन करना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम सेटिंग को ओपन कर लेता हूँ इस तरीके से। उसके बाद दोस्तों नीचे आ जाना है, यहाँ मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर सेलेक्ट करना है। अब इसके बाद दोस्तों नीचे आ जाना है, यहाँ मिलेगा फ़ोन रिंगटोन, इस पर सेलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों इसके अंदर आपको बहुत सारी रिंगटोन्स मिल जाएंगी, जो भी आपको मनपसंद रिंगटोन लगी हो वो आप लोगों को यहाँ पे लगा लेना है, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना है। धन्यवाद।